Hello my dear student, welcome to our IT channel S.S.P education। तो स्टूडेंट्स आज हम डिस्कसन करवा कौन ना गोटे बढ़िया जिनस जोटा कि पर्ली बुक रे वर्षा ऋतु तो ओडिया एसे ओके कौन पिला ने ना ओडिया एसे आम डिस्कसन करवा कौन ना एसे ओके एसे आम डिस्कसन करवा ओडिया जोटा कि पिला तुम्हें 9th 8th आउ 10th आउ +2 आउ आमर +3 भी जिते जेकोसी पिला लिखले एसे को चलो ओके। तो चलो डेर न कर डिस्कसन करवा आज रचना। तो ता पूर्व पिला कही रखी आम चैनल जो मैंने नुआ कर सब्सक्राइब करी ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दियो भल भल वीडियो पाइपर। भिडियो भल लगे लाइक करी सांगसाथी मान निकट को शेयर करदेव। तो तुम मानकर वर्षा ऋतु चलती तो चलो देखा कौन रचना रही वर्षा ऋतु उपर। तो देख मु कहूँ प्रथम तुम उपक्रम बुझेदी भलारे उपक्रम आम बर्तमान लिखा विचित्र वर्णा ए वसुंधरा और तार प्रकृति। विचित्र तार भूगोल और भौगोलिक परिवेश प्रकृतिर नाट्यशाला को गोटे पर गोटे ऋतु अभिनेत्री होई आसंती। ऋतुचक्र आवर्तन प्रकृतिर रूप हुए विवर्तित। ग्रीष्मर रौद्र तापर धराभूई तापित हेबा परे रहस्यमयी रसमयी वर्षार अमीय स्पर्श सबुजमय करदिए। धरांगन पाट पावृटर आद्य बारीपात जीव जगत पाई होई उठे अमृतमय स्पर्श। श्रावणी वर्षार अबारित धारा पल्लीभूमि को सरस सुंदर सतेज और श्यामल कर देइथाय। वर्षार स्नेह शक्ति चुंबन कल्पना विलासी कवि प्राण रे सृष्टि करे कवित्वर जादुकारी स्पर्श। पिला माने एतिक होची तुम मानकर कोन ना उपक्रम ओके एतिक होची तुम मानकर पई उपक्रम। वर्तमान जीवा पिला माने कोन ना पल्ली प्रकृति ओके उपक्रम गला। वर्तमान जीवा पल्ली प्रकृति। देख पल्ली प्रकृति कौन देछि पल्ली प्रकृति पल्ली पाई वर्षा सर्जनशीलतार स्वप्न भरी दिए। प्रेमी मानक पाई विरहर मादकता और कवि प्राण रे कल्पना दिए वर्षा। पल्ली गगन रे घनकृष्ण जलद श्रेणीर अपूर्व समाहार और एहार बक्ष देश रे चपलार स्फुरण सृष्टि करे रोमांच। पल्ली कवि नंद किशोर बलंक भाषा रे कौन तांको भाषा रे देख कौन ना नभे कादम्बिनी कोले इरमद हेमप्रभा जिणी दिशे नील तनु विष्णु कोଳରେ रमंती बारिधि तनया किसे। पिला माने रचना होची बड़ पिला मानकर जो मान लिखला को चलिबो। तो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दियो। तापर देख कौन जीवा आमे वर्तमान पल्ली जीवन गला। तापर आमे देखिबा पल्ली प्रकृति पर आमे जीवा पल्ली जीवन ओके। कौन जीवा ना पल्ली जीवन ओके पल्ली जीवन। तो स्टूडेंट्स देख पल्ली जीवन वर्षा आकाश रे बिजुली रे चमक इंद्रधनुर सप्तरंगी छटा बेस वर्णिल उपभोग्य होई उठे। कला बादलर कलापण तो देई उड़ुथिबा शुभ्र बकपंक्तिर शोभा आकर्षणीय होई उठे। बहल अंधकार बक्षर खाद्यतिका श्रेणीकर वर्ण वैभव तारा खचित आकाशर भ्रम सृष्टि करता है। पिला माने खाद्यतिका कौन ना जुळजुळिया पोक ओके। नुआनिया चाल छपर घरर मथानरू लंबी आसीथिबा कखारू पोइलतार दृश्य अवर्णनीय। एटा होची पिलाने पल्ली जीवन। पल्ली पुष्प बाटिकार शोभा मन और प्राण को उल्लसित करिथाय। मने हुए जेपरि प्रकृति तार निराजना निमंते पल्ली राणी करपल्लवरे पुष्प संभार धारण करी प्रतिक्रियामाण कदम्ब मालती हेना और हरगौरी आदि पुष्पर सुरविसह भ्रमणर गुंजरण मनमुग्धकर होई उठे। ग्राम्य उपांतर थिबा पूर्ण गर्भा पुष्करिणी जलरे कौन होता है मीन मराल प्रभृतिंकर जलचरंक संतरण सह मंडुक दलर रब विचित्र परिवेशर सर्जना करे। घोर वर्षण सह ताल देई झिली झिंकारीर झिं झिं राब बाउंस बणरू डाहुकर राब पल्ली परिवेशर सर्जना करे काव्यमय परिवेश। ग्राम्य पथरे बहमान जलधारार कागज डंगा भसाई शिशुगण आनंदित शଯ୍ୟାରେ आत्मविश्रुमुत होइथांती। केबे केबे वित्पातमयी बन्यार आगमन सबुज ग्रामांगन को श्मशान रे करी दिए दुखमय परिवेशर सर्जना। कौन हुए ना केबे केबे बन्या आसी गाँ को श्मशान रे परिणत करी दिए। वर्षार आगमन रे कृषक प्राण रे सृष्टि हुए आनंद जुआर। वर्षार प्रेममय स्पर्श रे मृत्तिका हुए प्रजनन क्षम। माटी मार कुकुचिरी कृषक धान्य बीज बपन करी थाए। धान गछर सबुजिमा सते जेपरि पृथ्वी मातार सबुज छाड़ी होई शोभा पाई थाए। तापर को
ବର୍ଷା କାଳ ପଲ୍ଲୀ ପ୍ରାଣରେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକତାର ଫଲ୍ଗୁ ଖେଳାଇ ଦେବା ସହ ଉତ୍ସବ ମୁଖର କରିଦେଇଥାଏ। ଆଦ୍ୟ ଆଷାଢ଼ର ଆଗମନରେ ପ୍ରଥମେ ପାଳିତ ହୁଏ ରଜ ପର୍ବ। କୃଷି ଓ ପରମ୍ପରା ଭିତ୍ତିକ ଏହି ପର୍ବ ଗ୍ରାମ୍ୟ ଲଳନାମାନଙ୍କୁ ପ୍ରଦାନ କରେ ଅବସର ବିନୋଦନ। ନବବସ୍ତ୍ର ପରିହିତା କୁମାରୀମାନଙ୍କ ଚନ୍ଦନ ଚର୍ଚ୍ଚିତ କୁଙ୍କୁମ ଲେପିତ କପାଳ, ଅଳକ୍ତକ ରଞ୍ଜିତ ପଦଯୁଗଳର ଶୋଭା ସହିତ ରଜଦୋଳି ଗୀତର ମଜା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ନିଆରା ଭାବ ସୃଷ୍ଟି କରେ। ପରେ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଘୋଷଯାତ୍ରା ଉତ୍କଳୀୟ ଜନଜୀବନକୁ ଭକ୍ତିରସର ମନ୍ଦାକିନୀ ପ୍ରବାହରେ ନିମଗ୍ନ କରାଏ। ଏହା ସହିତ ରକ୍ଷାବନ୍ଧନ, ଜନ୍ମାଷ୍ଟମୀ, ଝୁଲଣ ଯାତ୍ରା ଆଦି ପର୍ବପର୍ବାଣୀ ପଲ୍ଲୀବାସୀଙ୍କ ପ୍ରାଣକୁ କରେ ଆହ୍ଲାଦିତ। ଓକେ, ତ ନେକ୍ସଟ ଯିବା ପିଲାମାନେ କ'ଣ? ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି ତୁମମାନଙ୍କର ଉପସଂହାର। ଏଇଟା ହେଉଛି ପିଲାମାନେ କ'ଣ ନା ଉପସଂହାର, ଯୋଉଟା ଶେଷ କଥା। କ୍ଲିଅର? ତ ଦେଖ ଉପସଂହାର ଦେଖିବା। ବାସ୍ତବରେ ପଲ୍ଲୀ ବୁକରେ ବର୍ଷା କାଳର ସର୍ଜନା କରେ ସ୍ୱପ୍ନମୟ ପରିବେଶ। ପଲ୍ଲୀ ପ୍ରକୃତି ହୁଏ ପୂର୍ଣ୍ଣଗର୍ଭା। ଏହାର ରୂପ ସମ୍ଭାର ଓ ମୌଳିକତା କବି ଭାବୁକ ଦାର୍ଶନିକମାନଙ୍କୁ ଆତ୍ମବିଭୋର କରାଇଥାଏ। ପଞ୍ଚସଖା ଯୁଗର ଭକ୍ତ କବି ଜଗନ୍ନାଥ ଦାସଙ୍କ ଭାଗବତରେ ହେଉ ବା ରାଧାନାଥ ରାୟଙ୍କ ବର୍ଷା ମଙ୍ଗଳ କାବ୍ୟରେ କିମ୍ବା ନନ୍ଦକିଶୋର ଗଙ୍ଗାଧର ବା ସଚିତାନନ୍ଦ ରାଉତରାୟଙ୍କ କାବ୍ୟ କବିତାର ପଲ୍ଲୀ ବର୍ଷାର ବେଶ ବର୍ଣ୍ଣନା ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ହୋଇପାରିଛି। ପିଲାମାନେ ତୁମମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ବି ଏସେ ପଡ଼େ, ଯଦି ପଡ଼େ 10 ମାର୍କର, ଏତିକି ଲେଖିଦେଲେ ପିଲାମାନେ 10ରୁ 10, କେହି ବି 10ରୁ କମ୍ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ଏତିକି ରଚନା ଲେଖିଦେଲେ। ତ ମୋର ଆଶା ବିଶ୍ୱାସ ଭିଡ଼ିଓଟି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଯଦି ଭଲ ଲାଗିଛି ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିକି ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ଲେଖିଦିଅନ୍ତୁ। ଧନ୍ୟବାଦ।